एक शहर के करीब एक खूबसूरत वादी थी जहां शहर में दो शिकारी कुत्ते रहते थे और उनका काम शहर के लोगों की मदद करना था। दोनों कुत्ते एक गहरी गार के करीब पहुंचे जहां वो जंगली जानवर छप रहा था। ब्लू ने आवाज निकाली और रैकस ने उसकी मदद की। अचानक को ध्यान बटाने के लिए एक तरफ दौड़ना शुरू किया, जबकि रैकस इसके पीछे छपकर शीर को काबू करने की कोशिश करने लगा। दोनों कुत्ते एक दूसरे की मदद से शीर को महसूर करने में कामयाब हो गए। आखिरकार शीर को काबू करके दोनों कुत्ते वापस शहर ले आए। हुक्काम ने उन दोनों कुत्ते को इनाम दिया